तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं जी दीदी आ रही हैं उस चीज़ के लिए पकड़ने। वो सफ़ेद कपड़ा है और वो देखेंगे सफ़ेद कपड़े में क्या निकलने वाला है। देखो वो यहाँ के बैठ गई हैं। तो देखो पकड़ रही हैं उसके लिए और लेके आ रही हैं और देखते हैं उसमें क्या निकलता है। जब तक आप लोग वीडियो में बने रहें दोस्तों। तो देखो इसमें 10 रुपये लिख रहे हैं और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो।